कड़ले कड़ले ये विचार आने लगे। भगत बोला हाथ जोड़ के खड़ा हो गया, नौकर लगे रे आप मेरी माँ है, आप मेरी मौसी, माँ मौसी आकर बेटा बेटी जगह दास्ती हो से तू दे माने में इस कमाए पे नास माँ। अब हमारे पूरे भारत देश में ऐसी ऐसी पतिव्रता और तो ही भगत भगत कुंडल अपनी मौसी के सामने पतिव्रता गिनाता है, किसी किसी पतिव्रता भी बोला बोला रे माँ बेटे पर सुरुचि। और जब वापिस डोला बाग में आया तो सुरुचि नु कहने लगे महाराज कर न जानता पहले मैं एक बात पूछना चाहूंगा। बोले कौन सा? कि तीन वचन मैंने पहले हले लिए, बाकी एक वचन मेरा और चौथा वचन ईब मांगूंगी, देख खड़ा कुटुंब तेरा। राजा ने सोचा जो तीन वचन इसने फेरा मांगे थे अब मैं सखिया में बैठी हूं तो उठावागा नहीं, मेरा कबूल है मंजूर है, मेरी कोख से जो पैदा हुआ राजपाट का मालिक मैं बनाएगा पहले वो भी मंजूर, और राजपाट में जो काम होगा मेरी सलाह तुम होगा वो भी मंजूर। राजा ने सोचा ईसा मांगेंगे थे कोई बात ना, मैं बोल ये बात सुन रहे बड़ी रानी कानी आंगड़ी कर दी जो डोला उतारने के लिए आई थी आरता लेकर, कि मांगे राम दूर लक्ष्मी चंद कट्ठे किता आवेंगे, जो राज घर हम कराया कर थी वहां से छठे किता आवेंगे, सत पकवानी खाया करती वो चट्टे किता आवेंगे, और पहले दफ जो लाया करती वो सट्टे किता आवेंगे। इस
का धोला बाना आंगली कद्दी पट्टी रानी का नहीं अपनी पान का नहीं केस का धोला बाना मां साथ में कर पार से डेरा जब नू गई तो राजा का सर धरती में लगे नूले डाने अरे कुछ तो शर्म करे इसने तब बस आया जो जाड़े को यहाँ और तू इसने बार करने की बात कर नूले महाराज इसने बार कर दे और देख तेरा क्या होया सा नया नया तू बंदड़ा बेस बूटा हो क्या था नया नया से कि मैं आंस बोल कि मैं नाचा कूदी कर कि मैं डीजे डाचे लगवाऊंगी मैं जब यह बात कही ना तो आंखें मासू आ गए नूले रे एक तो तू नाचन की बात कर रहा है खुशी की और नून ने मेरी बड़ी रानी का देख के मेरी आंखें मासू आ रहे कुछ तो शर्म कर गौर से सुनना लगो बात का मोल हो यार रे के लगे राजा उत्तान पर क्या सुना धन्यवाद।
चंद्र से चढ़ती मदनाल का हल्का जैसे सदा से
बात सुन गए या जब घर का नाम लेके गई थी ना बड़ी रानी मैंने तो नहीं बेर था शिकील ठोकर जाती है रुके के गई थी अब मेरा तो जी कर रहा मान फेंक के आऊंगी मन के मेरा था जो खून रोक के आओगी आज जब आए गई तो बड़ी बहन का कुछ नाता होता है कुछ तो शर्म कर के करवा जा खड़ी। ऐसे क्या बता दाना